मेरे चैनल पे आपका स्वागत है दोस्तों। आज मैं आपको मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट बताने जा रही हूँ। ये ट्रेन है। ये बहुत सारे लोगों को एक जगह से दूसरी जगह ले जाती है। आगे देखते हैं। ये है हेलीकॉप्टर। ये हमें उड़ाकर एक जगह से दूसरी जगह पर ले जाता है। इसमें थोड़े कम लोग आते हैं। ये है एरोप्लेन। ये हमें एक देश से दूसरे देश भी ले जा सकता है। इसमें एक बार में बहुत सारे लोग आ जाते हैं। बहुत ही मज़ा आता है दोस्तों। ये है जिप्सी। इससे हम जंगल सफारी में भी जा सकते हैं, बट ये ओपन है, सेफ नहीं होगी। ये है हमारी प्यारी सी कार। ये एक फैमिली कार है। इससे हम अपनी फैमिली के साथ घूमने जा सकते हैं। है ना कितनी प्यारी। आओ दोस्तों, देखते हैं अगला मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट क्या है। ये है प्यारी सी वैन। इससे छोटे बच्चे अपने स्कूल जा सकते हैं। कितनी प्यारी सी है, ब्लू कलर की वैन। ये है बड़ी सी ट्रक। इससे हम भारी भारी सामान एक जगह से लेके दूसरी जगह पर ले जा सकते हैं। बड़े बड़े पत्थर, बड़ी बड़ी ईंटें हम इससे ले जा सकते हैं। ये है कार लोडर ट्रक। इससे हम नई नई कारों को एक जगह से दूसरे शहर तक ले जा सकते हैं। ये है प्यारी सी जिप्सी। ऐसी जिप्सी ज़्यादातर पुलिस इस्तेमाल करती है। वो इससे चोरों को पकड़ती है। देखिए सारे मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट एक साथ। सारी चीज़ें कितनी रोमांचक लग रही हैं। ट्रेन पटरी पे चलती है, हेलीकॉप्टर हवा में उड़ता है, जिप्सी सड़क पे दौड़ती है। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।